Sir, not share any PPT. This is a problem-based lecture, PBL, and in PBL, we are not sharing any PPT. Whatever you have to learn, you have to write with your own hand, pen, and paper. Please mute your mics. Today's topic is the introduction to psychiatry. I shared on this meeting introduction to psychiatry and mental state examination. The objectives of today's topic are: number one, to know the definition of the psychiatry. Second, classification of the psychiatric disorders. Third, history taking in psychiatry. Fourth, the mini mental or the mental state examination. So starting with the first, the definition of psychiatry. Psychiatry is a Greek term which means a mind healing. It deals with the study, diagnosis, treatment, and the prevention of the mental disorders. So psychiatry is basically a Greek term which means mind healing, and it deals with the study, diagnosis, treatment, and the prevention of the mental disorders. Got it? Now, the classification of the psychiatric disorders. The psychiatric disorders are divided according to the type of the disease. The first and the most common are the anxiety disorders. Number two is the affective or the mood disorders. Number three, the somatoform disorders. Four, you are dealing with the psychotic disorders and schizophrenia. Fifth, we deal with the eating disorders. On sixth, personality and behavior disorders. Seven is the organic disorders. And eight is the substance misuse. And nine is the neurasthenia. So, and last one is the puerperal mental disorders. So we start from the first, the initial anxiety disorder. These anxiety disorders are further subclassified into six types. So one is the generalized anxiety disorders. Second one is the panic disorders. Third, phobic disorders. Fourth, the acute stress reaction. Fifth, the post-traumatic stress disorder. And sixth one is the obsessive compulsive disorders. Next one, I told you affective or mood disorder. It is further subdivided into three types. The first one, that is the depression or the depressive disorder, mania or manic disorder, and third, the bipolar disorders. Coming to the next, which is the somatoform disorders. The somatoform disorders are again further subclassified as conversion or dissociative disorders, somatization disorders,
body dysmorphic disorders or dysmorphophobia. There is pain disorder. And moreover, you will see here, there is presence of somatoform autonomic dysfunction and hypochondriasis. The fourth major class of the psychotic disorders, including the schizophrenia and the delusional disorders. Fifth, the personality and behavior disorders, which includes both personality disorders and the factitious disorders. Sixth is the organic disorders, the dementia and the delirium. Then you move for substance misuse. It includes alcohol misuse and the drugs misuse. And number eight, we discuss eating disorder. That is anorexia nervosa and bulimia nervosa. Nine is the neuroasthenia. And 10th one is the puerperal mental disorder. And in puerperal mental disorder, it includes the maternal blues, maternal psychosis, and the maternal depressive disorders. These are all the classification of the psychiatric disorder and the name of the psychiatric diseases. We are going to deal with the anxiety disorders, affective or mood disorders, somatoform disorders, and the psychotic disorders, including schizophrenia, only in the coming 4 months. Moving to a third objective, that is the history taking in psychiatry. History taking in psychiatry is very similar to history taking in general medicine or general surgery, pediatrics, but with a very few or the minor changes. So the major headings are same. You have to take the biodata, you have to take the presenting complaint, the history of the presenting illness, then you move for the family history, then the personal history, we move further for the previous medical or the surgical or the psychiatric history, and the previous personality. These are the seven major headings in case of the psychiatric history taking. Biodata is very similar again. In biodata, you have to ask the name of the patient, the age of the patient, gender, the address, occupation, the marital status, date of admission, mode of admission, but here one more thing, that is the referral. You have to ask who referred your patient, number one. Okay, Raja Zohib, badi neend aa rahi hai yaar, thoda sa tameez se, theek hai? So, reason for the referral and referred by whom? These both points will be noted in a psychiatric history taking under the heading of the biodata. Moving to the presenting complaint, it is very similar. Presenting complaint is basically the problem or the complaint with which a patient presents to you or for which patient needs your help. In the history of the presenting illness, the interviewer will ask the direct questions regarding the duration, the nature, the severity, and the character of the illness. Now, the changes are from the family history. In family history, you have to ask about a description of the parent,
and the sibling, and a record of the mental illness in the relatives. Moving on to personal history. In personal history, you have to ask the history of the birth, any major events in the childhood, in the schooling time, in the higher secondary time, patient occupational history, relationship status, marriage, children, and the current social circumstances of the patient. In the previous medical, surgical, or the psychiatric history, you have to note the previous medical or surgical history, then the history of alcohol abuse or drug misuse. You have to ask the previous psychiatric history by direct questioning. And the direct question is, have you ever suffered with a nervous breakdown? आप directly अपने मरीज से ये बात पूछेंगे कि have you ever suffered with a nervous breakdown? And then last, you move for previous personality. Previous personality का मरीज खुद आपको नहीं बताता. प्रीवियस पर्सनैलिटी का हम उस अटेंडेंट से पूछते हैं जो उनके साथ रहता है या जिसने इनके साथ ज्यादा वक्त गुजारा है. और प्रीवियस पर्सनैलिटी में क्या क्या आता है, इनका एटीट्यूड कैसा है, इनका कैरेक्टर कैसा है, ठीक है, इनके जो रिलेशनशिप्स हैं विद अदर, स्पेशली द फैमिली मेंबर्स, द फ्रेंड्स, आर एट द प्रोफेशनल एरिया कैसे हैं, इनकी एडजस्टमेंट विद द रिलेशनशिप्स कैसी हैं, इनके मॉरल वैल्यूज क्या हैं, ठीक है. और ये सारी यूजफुल इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलती है, वो नो द पेशेंट वेरी वेल. ऐसा बंदा होना चाहिए जो मरीज को अच्छे तरीके से पहचानता हो या उसके साथ रहता हो. तो ये कुछ चेंजेस हैं साइकियाट्रिक हिस्ट्री टेकिंग. Fourth and the last objective is mental state examination. In mental state examination, we go for the first is the pyramid of appearance and behavior. Number two, you have to go for the speech and fluency, then the mode or effect. Fifth is the thought process. Sixth is the abnormal beliefs, abnormal perceptions. Seventh is the cognitive function, and eighth is the insight. This is the very interesting part of today's lecture. Now, appearance and behavior. I can unmute any one of you to participate in this interactive session. So be attentive from now and onwards. Appearance and the behavior. How we can assess the appearance and behavior of a psychiatric patient, or what we mean by the appearance and the behavior. I can take the name of any one of you who are present during my lecture, so be attentive. When appearance and behavior, what we should, number one we need clothes. You look at the shoes, you look at the cleanliness, you look at the alertness, consciousness, cooperativeness, and you look at the behavior, the motor behavior. Motor behavior may be restless, may be retarded. तो एक मरीज की जो appearance and behavior की assessment कैसे कर रहे हैं, उसके कपड़ों को देखकर, उसके जूतों की तरफ देखकर, उसने सफाई सुथराई का कितना ख्याल रखा हुआ है, क्या वो अलर्ट है, उसकी कॉन्शियसनेस कैसी है. और कॉन्शियसनेस कैसे होती है,
ग्लासगो कोमा स्केल से, GCS से, एक साइंटिफिक प्रिडिक्टर है, एक साइंटिफिक कैलकुलेटर है टू असेस द कॉन्शियसनेस, जो आपको कमिंग कुछ दिनों में जो है न्यूरोलॉजी वाले क्लियर करेंगे। नेक्स्ट आप क्या देख रहे हैं, उसकी कोऑपरेटिवनेस कैसी है, वो आपसे जो तावन कर रहा है या नहीं कर रहा, उसका मोटर बिहेवियर कैसा है, वो ज्यादा बेचैन है या फिर वो रिटार्डेड है, एक जगह बैठा हुआ है चुपचाप। तो ये सारे पैरामीटर्स आपको हेल्प करते हैं किसी की अपीरियंस और बिहेवियर को असेस करने में। अगर मिसाल के तौर पे लिया जाए, आप लोगों को एक फिल्म याद होगी सलमान खान की, तो उसमें आपने उसकी अपीरियंस एंड बिहेवियर पे अगर आप कमेंट करना चाहें, अब देखोगे उसने एक जो पजामे का पांचा था वो ऊपर रखा हुआ था, एक बिल्कुल नीचे था, तो उसके क्लॉथिंग को देखकर कोई भी कह सकता है कि इसका अपीरियंस कैसा है। वहीं एक और भी कोई बेचारा मेंटली रिटार्डेड उसी फिल्म में दिखाया गया था, जिसकी आदत थी कि एक फ्लावर वो अपने कान के ऊपर रखता था, हालांकि वो मेल था, तो वो भी कमेंट करा उसकी अपीरियंस की तरह। वही एक होता जो खुद को घर ही समझ कर चल रहा होता, तो ये उसका बिहेवियर है कि वो अपने आप को घर ही समझ रहा है, और हाथ दोनों जो है वो वॉल क्लॉक या क्लॉक के आवर्स और मिनट की कांटे की जगह घुमाता हुआ जा रहा है। नेक्स्ट हमने बात की कि उसके एफेक्ट के या मोड को आप कैसे असेस करेंगे। तो मोड को आप असेस कैसे करते हैं, मोड को आप असेस करते हैं उसके पोस्चर से, उसके फेशियल एक्सप्रेशन से और उसके मूवमेंट से, या आप जज करते हैं, दिस इज जज by the posture, the facial expression and the movements. पर आप उससे direct questioning भी कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला question आपने करी दिया कि are you feeling sad, are depressed or loss of the pleasure? ठीक है, आप उससे पूछ सकते हैं कि आप कोई उदास तो नहीं महसूस कर रहे, आप खुद को गमगीन महसूस तो नहीं कर रहे, या आपको ऐसा लगता है कि आप में वो ability नहीं है कि आप इंजॉय कर सकें। या फिर सेकंड क्वेश्चन आप क्या करेंगे, आर यू फीलिंग एंशियस, वरिड और टेंस। थर्ड क्वेश्चन क्या हो सकता है कि आर यू फील एलेटेड, आर यू फील एक्सेसिव एनर्जी इनसाइड यू। अब ये क्वेश्चन हमने क्यों करे, पहला क्वेश्चन हमने क्या कहा, आर यू फील डिप्रेस्ड आर वरिड, सॉरी आर यू फील डिप्रेस्ड आर सैड, a lack of ability to enjoy or to feel the pleasure. अगर ये चीजों में वो हाँ कह रहा है तो it suggests depression. Are you feel tense, worried, anxious? तो it suggests, यहाँ yes आया तो it suggests some anxiety disorder. Are you feel elated or excessive energy inside you? So it's again it says or it suggests The third part is the speech and the fluency. Speech and fluency दो तरीकों से होती है, या तो किसी की speech retarded speech हो या pressured speech हो। Retarded or slow speech से ये मुराद है कि patient is having the word finding difficulty. वो आपसे बात तो कर रहा है लेकिन उसे आपसे बात करने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे, वर्ड फाइंडिंग डिफिकल्टी है, तो वो स्लो और रिटार्डेड स्पीच है। प्रेशर स्पीच ये स्पीच होगी जिसमें अगर वो मरीज बात कर रहा होगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, रेट तो उसको हम कह रहे हैं प्रेशर्ड स्पीच। इसमें कहा आपसे तो आप इंटरप्रेट नहीं कर पा रहे हैं कि अभी मैंने क्या कहा, प्रेशर स्पीच डिफिकल्ट टू इंटरप्रेट। अभी जो मैंने सेंटेंस बोला है वो इंटरप्रेट करना आपके लिए मुश्किल है, तो वो मेरी प्रेशर्ड स्पीच है। स्लो और रिटार्डेड स्पीच सजेस्ट करती है कि डिप्रेशन है, प्रेशर्ड स्पीच सजेस्ट करती है कि पेशेंट एलेटेड मूड में है या मेनिया में है। फोर्थ थॉट प्रोसेस, थॉट प्रोसेस का कैसे पता चलेगा, चलें जी कोई बता सकता है हमें।
आप में से कोई वॉलंटियर कर सकता है? यासिर हुसैन मेमन साहब, आपसे रिक्वेस्ट है चैट बॉक्स में बताएं कि किसी मरीज के थॉट को आप कैसे हम असेस कर सकते हैं। यासिर हुसैन मेमन, अगर आप जवाब देंगे तो अच्छा लगेगा, अगर आपको जवाब नहीं आता तो आप चैट बॉक्स में सॉरी टाइप कर सकते हैं। एटलीस्ट अपनी प्रेजेंस का हमें अश्योर करवाइए। यासिर साहब, मैं नोट कर रहा हूँ आपके नंबर्स भाई, जो यहाँ मौजूद नहीं है वो एब्सेंट होंगे। ठीक है जी, यासिर साहब का अभी तक रिप्लाई यस। यासिर साहब, एक छोटा सा सवाल है, हम किसी मरीज का थॉट प्रोसेस कैसे असेस कर सकते हैं, आपको क्या लगता है कैसे करेंगे थॉट प्रोसेस असेस? कोई भी आया हो, देखिए यहाँ पे कोई आपको मार्क्स नहीं दी जा रही, किसी से आपको कम्पीट नहीं किया जा रहा, आपके जहन में जो भी आता है चैट बॉक्स पे टाइप कर सकते हैं। Eyes are appearance. Good, Yasir. Anyone else? Basically, okay, I'll talk with them. देखें ये जो mental state examination है, इस सारे में हम बात ही कर रहे हैं ना उनसे। ये जो parameters हैं appearance से लेकर उसके mood से लेकर उसकी speech तक हम पहुँचे हैं, इसमें सारी हम उससे बातें ही करते हैं। ठीक है, चलिए स्पीचिंग यहाँ आते हैं। मोहसिन अली ने जवाब दिया है, सर बाय लुकिंग इज अपीयरेंस एंड स्पीचिंग। देखिए हम बातें ही तो कर रहे हैं, थॉट्स का कैसे पता चलेगा? आप कुछ हद तक सही है मोहसिन और यासिर, कि कंटेंट ऑफ द थॉट्स यानी कि जो हम उससे बातें कर रहे हैं वो बातों में जो उसके कंटेंट है उससे हमें उसके थॉट प्रोसेस का पता चलता है। फहद हुसैन वगन साहब, बिहेवियर वेरी गुड, इसका मतलब है कि काफी लोग हमारे साथ हैं। ठीक है, तो थॉट का कैसे पता चलेगा? जिस तरीके से हम उससे बातें कर रहे हैं उसकी बातों में जो कंटेंट निकल के आ रहा है वो उसका थॉट प्रोसेस है। लेकिन आप उसे डायरेक्टली पूछ भी सकते हैं। क्या पूछ सकते हैं? तो व्हाट आर योर मेन कंसर्न, भाई आपके मेन कंसर्न क्या है? उसफिया कहते हैं बॉडी लैंग्वेज, ओके वेरी गुड। तो उससे अगर आपने पूछ लिया कि व्हाट आर योर मेन कंसर्न, आपका मेन मसला क्या है, अभी आप क्या सोच रहे हैं, अभी आपके जहन में क्या चल रहा है, तो सामने वाला कुछ ना कुछ तो आपको जवाब देगा। लेट सपोज उसने जवाब दे दिया, उसके जवाब में आपको नेगेटिविटी नजर आई, उसके जवाब में आपको गिल्ट नजर आ रहा है, उसके जवाब में आपको सेल्फ हार्म के आइडियाज नजर आ रहे हैं, तो ये सब किसको इंडिकेट कर रहा है? डिप्रेसिव डिसऑर्डर। अगर उसके जवाब में ये आता है कि भाई लेट सपोज डॉक्टर सुनील ये समझते हैं कि मैं तो खुदा का एक अनमोल तोहफा हूँ और मुझे खुदा ने किसी फुर्सत में स्पेशल क्वालिटीज के साथ बनाया है और मैं आप सबसे बहुत बेहतर हूँ और गॉड गिफ्टेड हूँ, बहुत पावरफुल हूँ, बहुत एम्पावरमेंट है मेरे पास, तो इससे आप क्या समझते हैं कि मैं मैनिक हूँ? ये मैनिक डिसऑर्डर। अगर उसके थॉट प्रोसेस आपको लगता है कि बहुत सारी चीज़ों के लिए परेशान है, जैसे आज का लेक्चर भी मुझे लेना है, मुझे अभी ओपीडी के लिए इसरा भी जाना है, मेरे इन पेशेंट भी मुझे देखने हैं, फिर मुझे सदर की ओपीडी करनी है, अब मैं ये सब कैसे करूँगा, ये सारे काम मेरे लिए इकट्ठा हो गए हैं और सर को पकड़ के बैठ रहा है, तो वो क्या इंडिकेट कर रहा है? उसका थॉट प्रोसेस इंडिकेट कर रहा है कि ये एंजाइटी डिसऑर्डर में है। तो थॉट प्रोसेस उसके स्पीच के कंटेंट को समझने से आता है। आपने सिर्फ एक सवाल पूछना है और वो सवाल क्या था? व्हाट आर योर मेन कंसर्न, और उस सवाल ने आपको इंडिकेट कर दिया है कि आपका मरीज कौन सी साइकेट्रिक इलनेस से सफर कर रहा है। क्लियर? चलिए, एबनॉर्मल बिलीफ्स क्या है? एबनॉर्मल बिलीफ्स क्या है, इनको हम अगर बेहतर तरीके से कहें तो ये वर्ड इस्तेमाल होता है साइकेट्री में डिल्यूजन। डिल्यूजन क्या है? दीज आर द एबनॉर्मल एंड अनशेकेबल बिलीफ्स विद लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स। ठीक है, ये ऐसे बिलीफ्स हैं जिनको आप अगर कितना भी आर्ग्यूमेंट दें तो ये शेक नहीं होते। मिसाल के तौर पर अगर इसके दो टाइप्स हैं, पहले बता दूं आपको, एक है परसिक्यूटरी डिल्यूजन और दूसरे जो होते हैं इसमें आते हैं ग्रैंडियोर। अगर मैं कह दूं या फिर एक मरीज आपको कह दे
कि भाई मैं तो गॉड गिफ्टेड हूँ, मुझे अल्लाह ताला की तरफ से जमीन पर भेजा गया है इस जमीन को बचाने के लिए। मैं कल रात 7 आसमानों की शेर जो नबी की तरह करके आया हूँ, और अल्लाह की तरफ से मुझे ये हुक्म है कि मुझे इस दुनिया को बचाना है। तो फिर क्या लैपटॉप करनी थी, तो यही होगा कि आप समझे ग्रैंडियोर तो हो रहा है। अब आप बैठ कर उसे समझाएंगे, भाई नबी हमारे आखिरी नबी थे और अल्लाह ने कुरान में ये कहा हुआ है, लिखा हुआ है, और हमारे सारे जो मोमिन भाई हैं मिलकर बात का यकीन रखते हैं कि दूसरा नबी अब नहीं आना। आप उसे कुरान उठाकर दिखा दें, हमारे मौलवियों से इनसे मिला दें, लेकिन क्या होगा, वो नहीं मानेगा। या लेट सपोज वो कह रहा है कि भाई जैसे उमर अब्दुल रहमान साहब और हुज़ैफ़ा जो है वो मेरे दुश्मन हैं, मिसाल के तौर पे मैं ये समझता हूँ वो मेरे दुश्मन हैं, मेरा लेक्चर ख़राब करना चाह रहे हैं, फिर बाकी सारी क्लास मिलकर मुझे समझा दे लेकिन मैं नहीं समझ रहा, तो ये मेरे एबनॉर्मल अनशेकेबल बिलीफ्स हैं डेट आर नॉट चेंज विद लॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स। और ये भी कैसे पता चलेंगे, उस मरीज से बात करते करते। अब आते हैं कि एबनॉर्मल परसेप्शन क्या है। एबनॉर्मल परसेप्शन में यह है कि सबसे पहली बात इल्यूजन, दूसरा होता है हेल्यूसिनेशन। अब इल्यूजन क्या है, आप बहुत कॉमनली वर्ड यूज करें भाई, थोड़ा जल्दी से हम अगले 10 मिनट्स में हमें कंप्लीट भी करना है, कोऑपरेट करें। व्हाट इज इल्यूजन, ये वर्ड आप बहुत कॉमनली इस्तेमाल करते हैं अपने पास। एनीवन, शौकत साहब, शौकत साहब 148, क्या आप हमें गाइड करेंगे व्हाट इज इल्यूजन। मुझे लगता है शौकत साहब हमारे साथ हैं, तो आप प्लीज हमें बताइए। अब्दुल मन्नान साहब, क्या आप हमें गाइड करेंगे व्हाट इज इल्यूजन, आपके जहन में क्या आता है इल्यूजन को लेकर, क्या है इल्यूजन। नहीं आ रहा किसी को भी, चलें जी, वेरी गुड। एक और ओके, जवाब आ रहा है मोहम्मद आसिम की तरफ से, फॉल्स आइडियाज। ओके, यासिर हुसैन मेमन कहते सर एनी रॉन्ग परसेप्शन, हाँ वही तो बात कर रहे हैं हम, परसेप्शन तो है, एबनॉर्मल परसेप्शन है, नजर का धोखा, गुड। इल्यूजन, आई को धोखा हो जाए, सही है उमर साहब। चलें जी, इसको हम क्लियर करते हैं। इल्यूजन इज बेसिकली क्या होता है, एबनॉर्मल परसेप्शन ऑफ द रियल स्टिमुलाई। देखिए रियल स्टिमुलाई हमारे पास है, लेकिन उस रियल स्टिमुलाई को हम जो परसेप्ट कर रहे हैं वो एबनॉर्मल कर रहे हैं। ओके, फहद हुसैन कहते हैं मिस इंटरप्रेटेड परसेप्शन ऑफ सेंसेस, शफीक सुमरो फॉल्स अपीयरेंस। ओके, वहम कह रहे हैं एहसान जब्बार साहब, सही है। तो क्या है, जैसे अगर बाहर दरख्त है, किसी को इल्यूजन ये हो रही कि वो दरख्त नहीं है, वहां एक आदमी खड़ा है एक्स लेकर और हमें मारने आ रहा है, तो दरख्त तो है रियलिटी में, क्या है वो दरख्त ही है, लेकिन एबनॉर्मल परसेप्शन उसकी क्या है रियल स्टिमुलाई की, कि वो एक आदमी है जो एक्स लेकर खड़ा है। तो ये हो गया इल्यूजन, और इल्यूजन अगेन स्पीच से ही पता चल रहा है उनके। अब हेल्यूसिनेशन क्या है, हेल्यूसिनेशन में एबनॉर्मल परसेप्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट व्हेन नो सच ऑब्जेक्ट इज प्रेजेंट, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है लेकिन वो परसेप्ट हो रहा है। कॉमनली ऑडिटरी हेल्यूसिनेशन होती हैं और विजुअल हेल्यूसिनेशन। ऑडिटरी हेल्यूसिनेशन से क्या मुराद है, कान में आवाजों का आना, हकीकत में वो आवाजें नहीं होती लेकिन आपके कान में आवाजें आ रही हैं। विजुअल हेल्यूसिनेशन से क्या मुराद है, किसी चीजों का दिखना, कुछ लोगों का दिखना, कुछ अल्फाजों का दिखना, और हकीकत में वो अल्फाज या वो लोग वहां पर नहीं हैं। तो इल्यूजन में कोई ऑब्जेक्ट है, उसकी परसेप्शन फॉल्स है, हेल्यूसिनेशन में वो ऑब्जेक्ट वहां है ही नहीं लेकिन उसको परसेप्ट कर रहे हैं।
अब इसका एक छोटा सा एग्जांपल है, जब मैं सिकेट्री रोटेशन में था अपनी, तो मैंने वहां पे एक पेशेंट देखा, उसने कहा कि मुझे रात को सोते हुए अल्लाह का हुक्म हुआ कि अपने भाई को मार दो। उसके कान में ये आवाज आई, हालांकि वो आवाज नहीं थी, ये ऑडिटरी हेलुसिनेशन थे उसका। और जब उठा तो उसको सामने कुरान की एक आयत नजर आई, और आयत के नीचे नजर आया अल्लाह का हुक्म कि अपने भाई को मार दो। तो वो हकीकत में तो नहीं था, वो क्या था, वो विजुअल हेलुसिनेशन थे उसके। और जब उसने वो एक्ट कर लिया, वो उसका एबनॉर्मल मोटर बिहेवियर था, उसने अपने भाई के ऊपर कातिलाना हमला भी कर लिया, वो एबनॉर्मल मोटर बिहेवियर था। उसको हम आगे चल के देखेंगे। तो एल्यूजन और हेल्यूसिनेशन क्लियर है, एबनॉर्मल परसेप्शन में दोनों। आ जाते हैं कॉग्निटिव फंक्शंस पे, द सेवंथ स्टेप। कॉग्निटिव फंक्शन हम असेस करते हैं चार तरीकों से, कॉन्सेंट्रेशन से, ओरिएंटेशन से, इंटेलेक्चुअलिटी से और मेमोरी से। क्वाइन, क्वाइन आप याद रखते हैं, सी ओ आई एन, यहाँ आप याद रखें क्वाइन, सी ओ आई एन। कंसेंट्रेशन सी, ओ फॉर ओरिएंटेशन, आई फॉर इंटेलेक्चुअलिटी एंड एम फॉर मेमोरी। अब कंसेंट्रेशन के लिए हम कहते हैं सीरियल सेवन टेस्ट। सीरियल सेवन टेस्ट से क्या मुराद है भाई, कि आप जिसका इंटरव्यू कर रहे हैं, जिस मरीज का, उससे आप कहेंगे आप 100 में से 7 माइनस करें, उससे जो बचा उसमें से फिर 7 माइनस करें, फिर जो बचा उसमें से फिर 7 माइनस करें, अनटिल वो जीरो तक नहीं पहुंचता। इससे आप उसकी कंसंट्रेशन को असेस कर रहे हैं, ये सीरियल सेवन टेस्ट। अपनी अपनी भी असेस कर लीजिएगा यार। ओरिएंटेशन हम कैसे चेक करते हैं, तीन चीजों से, टाइम, प्लेस और पर्सन। सबसे पहला सवाल होगा मरीज से क्या, कि इस वक्त क्या टाइम हो रहा है, दिन है, शाम है, रात है। पर्सन यानी कि मैं कौन हूँ, आपके साथ जो आए हैं वो कौन है, आपके क्या लगते हैं, ठीक है। प्लेस, आप इस वक्त कहाँ मौजूद हैं, या आप कौन से शहर में रहते हैं, आप कौन से गांव में रहते हैं, तो ये ओरिएंटेशन असेस होगी। इंटेलेक्चुअलिटी का कोई खास ऐसा मकसद नहीं है उसको असेस करने का। इंटेलेक्चुअलिटी में जब भी हम देखते हैं तो क्या देखना चाहते हैं, कि मरीज हमारे क्वेश्चन को कितना ग्रेस्प कर रहा है, मरीज इंटरव्यूअर के क्वेश्चन को समझकर सही जवाब दे रहा है, क्या वो क्वेश्चन ग्रेस्प कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। अगर वो ग्रेस्प कर पा रहा है तो उसकी जो जवाब देने की फ्लुएंसी है वो कितनी तेज है। लास्ट है मेमोरी। मेमोरी तो तीन टाइप के, इमीडिएट मेमोरी, शॉर्ट टर्म मेमोरी, लॉन्ग टर्म मेमोरी। अब जो इमीडिएट मेमोरी क्या होगी, जैसे मैंने अभी कहा आपसे, अभी मैं रिपीट क्या करवा दूं कि इंटेलेक्चुअलिटी कैसे असेस करेंगे, तो मैं आपकी इमीडिएट मेमोरी को चेक कर रहा हूं। शॉर्ट टर्म मेमोरी क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं कि मैंने इल्यूजन और हेल्यूसिनेशन का जो डिफरेंस बताया था वो फिर से क्लियर करें, तो क्या हुआ, तो क्या हुआ कि मैं आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी को चेक कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म मेमोरी में अगर मैं आपसे सर्जरी का कोई सवाल पूछ लूं कि व्हाट इज हाइड्रेटेड सिस्ट और व्हाट इज द काज ऑफ हाइड्रेटेड सिस्ट, तो मैं आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी को चेक कर रहा हूँ। तो ये तीनों मेमोरीज आप चेक करेंगे मेमोरी वाले पोर्शन में। अगर किसी मरीज की इमीडिएट मेमोरी चेक करनी हो तब उसे पूछेंगे कि अभी मैंने एक मिनट पहले आपसे जो सवाल किया था वो आपको याद है। शॉर्ट टर्म मेमोरी चेक करनी है तो आप उसको कोई तीन चीजें दिखा दें, जैसे ये एक पेन है, एक स्टेथोस्कोप है, और ये मैं आपको एक फाइल दिखा रहा हूँ। कुछ देर डाइवर्ट करने के बाद आप उनसे पूछें कि मैंने आपको कुछ देर पहले जो तीन चीजें दिखाई थी उनको आप रिपीट कर दें। लॉन्ग टर्म मेमोरी में आप उनसे की क्या, आप उसको डेट ऑफ बर्थ पूछ रहे हैं, आप उनसे ये पूछ रहे हैं कि इस वक्त कौन सा ईयर कौन सा है, महीना कौन सा है, पिछले साल आप इसी दिनों में कहाँ पर गए थे, या फिर किसी से उनकी शादी की डेट आपने पूछ ली,
या कोई मेजर इवेंट, जैसे 9/11 जब हुआ था तो 9/11 एग्जैक्टली उसका मतलब क्या है, अमेरिका में कहाँ पे ये मसला हुआ था, या अगर पाकिस्तान के हिसाब से पूछें तो इमरान खान हमारे ऊपर कब मुसल्लत किया गया उस साल का बताएं, या आप ये बता सकते हैं कि इमरान खान ने वर्ल्ड कप कब जीता। तो ये सारे सवाल जो हैं आपके लॉन्ग टर्म मेमोरी के अंदर आ जाते हैं। क्लियर है ये? शॉर्ट टर्म मेमोरी की लिमिट बहुत कम होती है, ये डेज, शॉर्ट टर्म मेमोरी यूजुअली डेज में होती है। उमर, डेज का मतलब ये होता है कि हम तो ये डेज कहें या आवर्स कहें, आवर टू डेज में शॉर्ट टर्म मेमोरी देखते हैं। लॉन्ग टर्म मेमोरी डेज, वीक्स, मंथ्स और इयर्स की हम असेस करते हैं। चलिए जी, ओके, बस हम फिनिश करें, हम कंप्लीट कर चुके हैं। लास्ट पैरामीटर हमारा था इनसाइट। इनसाइट से मुराद ये होता है कि पेशेंट अपनी बीमारी को लेकर क्या समझता है, क्या उस मरीज को ये लगता है कि वाकई में वो बीमार है या नहीं। अगर किसी में इनसाइट है तो उसमें साइकेट्रिक डिजीज में इनसाइट होना मतलब कि प्रोग्नोसिस अच्छी है। लेक ऑफ इनसाइट हो जाना प्रोग्नोसिस पुअर है। यूजुअली जो भी साइकोटिक डिसऑर्डर जैसे शिज़ोफ्रेनिया, डिल्यूजनल डिसऑर्डर, तो उसमें लेक ऑफ इनसाइट हो जाती है। लेक ऑफ इनसाइट का होना मतलब प्रोग्नोसिस पुअर है, रिकवरी के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, और ये एक बेहतर कैरेक्टरिस्टिक है अक्यूट साइकोसिस का। इनसाइट सिंपली द पेशेंट्स अंडरस्टैंडिंग ऑफ इलनेस। ठीक है जी, तो हमने मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन कंप्लीट किया है with 8 parameters, the appearance and behavior, mood or effect, speech and fluency, the thought process, abnormal perception, abnormal beliefs, and the cognitive function with Quine, and last is the insight. तो ये सारा मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन बेसिकली एक इंटरव्यू है, इंटरव्यू विद योर पेशेंट। ठीक है, अब एंड हम इसको करते हैं, कहाँ पे एंड करेंगे, कि भाई आखिर में जो आप चीज देखते हैं एक मिनी मेंटल एग्जामिनेशन स्कोर आता है, MMSE, मिनी मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन स्कोर आता है। वो एक प्रॉपर प्रोफार्मा है, उसमें एक क्वेश्चनियर बना हुआ है, वो क्वेश्चनियर आपने सिर्फ टिक करना है। टिक करके आप क्या करते हैं कि अगर स्कोर लेस देन 24 है आउट ऑफ 30, तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा कि इसका जो मिनी मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन है वो बहुत पुअर है। ये मिनी मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन क्वेश्चनियर नेट पे फ्रीली अवेलेबल है, आप इसको विजुअलाइज कर सकते हैं। तो ऑब्जेक्टिव समराइज कर दें, गोविंदा लोहाना कहते हैं, जी भाई ऑब्जेक्ट हम समराइज करते हैं। एक था डेफिनेशन ऑफ साइकेट्री, क्लासिफिकेशन ऑफ साइकेट्रिक डिसऑर्डर, और तीसरा आपके लिए था हिस्ट्री टेकिंग इन साइकेट्री, फोर्थ था मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन। एक और शेरोज मेमन की तरफ से सवाल आया, सर बुक बता दें। जी बिल्कुल, बुक आपकी वही है डेविडसन, प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन, आपने वो पढ़नी है। सेकेट्री के लेक्चर यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, IUH मेडिसिन के चैनल पे, और आज वाला लेक्चर भी मैं कोशिश करूंगा उस पर अपलोड कर दूं, मेरा आने वाले पीपल उसके ऊपर अपलोड कर दिए जाएंगे, तो आप वहां से भी देख सकते हैं, दोबारा सुन सकते हैं, पॉइंट्स को अपलोड कर सकते हैं। चलें जी, उमर कहते हैं हाउ वी डिफाइन नर्व्स ब्रेकडाउन, आपको डिफाइन करने की जरूरत नहीं है नर्व्स ब्रेकडाउन को, ये एक सुलझा हुआ अल्फाज है। किसी को आप पागल कहें, किसी को आप खिसका हुआ कहें, किसी को इम्बैलेंस दिमाग का कहें, उससे बेहतर है कि एक सुलझा हुआ अल्फाज कहें, या जूते को आप कपड़े में लपेट कर मारें तो वो ज्यादा बेहतर रहता, ताकि सामने वाले को ज्यादा गुस्सा ना आए। नर्व्स ब्रेकडाउन होने का मतलब है आपका वो जो मेंटल स्टेबिलिटी है वो पिछली दफा कब हिली थी। ठीक है जी,
थैंक यू वेरी मच. अब आपका नेक्स्ट लेक्चर शायद डॉक्टर रिजवान तो नहीं होगा, उसके लिए प्रिपेयर करें. नेक्स्ट पीबीएल में आपसे मुलाकात होगी, रिवीजन भी देंगे इसी टॉपिक्स का, और उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा. अगर कोई भी कमेंट्स हैं तो फिर देखते हैं इसको. नेक्स्ट पीपीएल में टॉपिक प्रोबेबली आई थिंक इट इज अप्रोच टू पैरानोइड डिसऑर्डर. ये मोहम्मद कोमल पढ़ेंगे हम एंजाइटी डिसऑर्डर और उसकी पैथोलॉजी भी पढ़ेंगे. यूजुअली ये फैमिलीज में रन करते हैं. ओके, थैंक यू वेरी मच.